हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष। मेरे यूट्यूब चैनल आशीष नॉलेज वाला में एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है। आज मैं अपने ब्लॉग में नैरोलैक और एशियन का दो प्रोडक्ट लेकर के आया हूँ, जिसमें हमने वुड कोटिंग के बारे में कुछ नॉलेज देने की कोशिश की है। आइए फटाफट स्टार्ट करते हैं। ये मेरे सामने है एशियन पेंट्स का एनसी सैंडिंग सीलर। ये मेरे सामने है नैरोलैक का एनसी सैंडिंग सीलर। इन दोनों की कंपैरिजन और क्वालिटी के बारे में बताना है और ये कैसे अप्लाई करना है, कैसे करते हैं, आइए इसके बारे में मैं बताऊं थोड़ा। स्टार्टिंग हम नैरोलैक से करते हैं। नैरोलैक बहुत पुरानी कंपनी है। ये वुड कोटिंग में भी काफ़ी इनके सबसे बड़े रेंज हैं, जिसके बारे में आपको कुछ नॉलेज दे दूं मैं आज। ये क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ नहीं होता है इस कंपनी में। सब प्रोडक्ट इनके बहुत अच्छे आते हैं और ये इनके बजट का सबसे अच्छा सैंडिंग सीलर है, जो आपके फर्नीचरों पे, आपके दरवाज़ों पे, आपके पेलमेट पे होता है। ये सैंडिंग सीलर की क्वालिटी ये देखिए, ऐसे डिब्बे मिलेगी आपको। यहाँ पे नैरोलैक वंडरवुड एनसी सैंडिंग सीलर के नाम से आता है। ये ऐसा टिक कलर का डिब्बा इनका मिल जाएगा। ये इनकी पुरानी पैकिंग है, अभी नई अलग आ गई है। ये इसके पीछे पूरे डिटेल दिए हुए हैं, डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कैसे क्या यूज़ करना है। ये नैरोलैक इनका एक वुड कोटिंग का वंडरवुड के नाम से रेंज आता है। उसमें ये काफ़ी प्रोडक्ट कुछ बनाते हैं, जिसमें इन्होंने सैंडिंग सीलर बनाया है, टचवुड एक इनका आता है, वो भी ग्लोजी के नाम से आता है। मैट फिनिश भी आता है इनका। 1K PU प्रोडक्ट भी वुड कोटिंग में आता है, 2K PU भी आता है। तो आज ये हम सैंडिंग सीलर के बारे में बता रहा था मैं। ये आपको 1 लीटर का लगभग 400 रुपये MRP के साथ मिलता है। ये आपके लकड़ियों को सील करने के लिए बना है। जो फर्नीचर नया नया बनता है उसमें आप देखे होंगे पॉलिशर लोग एनसी सैंडिंग सीलर यूज़ करते हैं, तो ये वही सैंडिंग सीलर है। इसको आपको अपने फर्नीचरों पे अप्लाई करना है, जिससे आपके फर्नीचर की शाइनिंग बढ़ जाएगी। उसके जितने भी लकड़ियों के गैप्स होते हैं वो भर जाएंगे पूरा डिटेल, और उसके अंदर पूरे लकड़ी के अंदर एग्जॉर्ब हो जाएंगे, सोख लेंगे, जिससे आपकी लकड़ी हार्ड हो जाएगी, टफनेस हो जाएगी और शाइनिंग बढ़ जाएगी उसमें। ये आपका आधा लीटर, 1 लीटर, 4 लीटर और 10 लीटर की पैक बनाती है कंपनी। इसको आपको एनसी थिनर डाल के यूज़ करना है, और ये लगभग 1 लीटर में 500 ml एनसी थिनर यूज़ होता है इसमें। ये हो गई नैरोलैक की बात। अब आते हैं एशियन पेंट्स का। ये टच वुड टच का इनका रेंज है। ये ऐसे इनका प्यारा सा डिब्बा आ जाएगा, यहाँ पे एनसी सैंडिंग सीलर लिखा हुआ मिल जाएगा। ये वुड टच इनका एक कैटेगरी है, वुड टच के नाम से। ये टिक कलर की पूरी पैकिंग ऐसे मिल जाएगी। इसके पीछे पूरा एकदम इसका डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। ये एनसी सैंडिंग सीलर लगभग इसकी MRP 432 रुपये की रहती है। ये आपको और डिस्काउंट करके क्या है मिल जाएगा। इसकी भी पैकिंग आधा लीटर, 1 लीटर, 4 लीटर और 10 लीटर की पैक बनाती है कंपनी। इसका भी सेम प्रोसेस है। इसको भी आप लकड़ियों पे इजीली आप अप्लाई करवा सकते हैं पॉलिशर के थ्रू, या फिर अपने यहाँ खुद भी यूज़ करवा सकते हैं। ये आपके लकड़ियों को सील करके उसमें जो भी गैप्स होते हैं लकड़ियों पे, वो एकदम गैपिंग को भरने के लिए सैंडिंग सीलर कंपनी ने लॉन्च किया है। इसमें भी सेम वही प्रोसेस है। इसमें भी एनसी थिनर यूज़ करवाना है आपको। ये लगभग 1 लीटर में 500 ml थिनर यूज़ करना है, एनसी थिनर यूज़ करना है, जिससे आपकी ये मटेरियल और पतले हो जाएंगे और अप्लाई करने में आसानी होगी। अगर स्प्रे से कर रहा है मिस्त्री, तो उसको आपको लगभग 750 ml इसमें थिनर यूज़ करना है। अब इस दोनों की कंपैरिजन
में ये था कि ये थोड़ा सा महंगा पड़ता है, ये थोड़ा सा सस्ता पड़ता है। दोनों काम सेम करते हैं, दोनों की क्वालिटी भी अच्छी है और दोनों क्लियर फिनिश में आते हैं। इसमें कोई कलर नहीं होता, आप इसमें कोई भी कलर डाल करके अपना यूज़ कर सकते हैं। ये सैंडिंग सीलर आपको लकड़ी पे सबसे अच्छा प्रोडक्ट माना गया है, क्योंकि लकड़ियाँ कुछ दिन बाद फटती है, उसमें चिरचिराहट आ जाती है, गैपिंग रहती है लकड़ियों में, तो ये उसको सील करने के लिए एनसी सैंडिंग सीलर बना है। आप इसको अप्लाई करिए। और इसको करने का तरीका मैं आपको बता दूं थोड़ा डिटेल में। अगर जैसे आप कई तरह का पॉलिश देखे होंगे मार्केट में, कोई लाखदाना पॉलिश भी आता है, लाखदाना से बना हुआ पॉलिश आता है, मगर आप उसको ले करके डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं लाखदाने वाले पॉलिश को भी। मगर ये प्रॉपरली सीलर के बाद आप इसके बाद अपना फर्नीचर टचवुड एक आता है इनका प्रोडक्ट, इनका वंडरवुड के नाम से आता है पीयू ग्लोजी, वो आप यूज़ कर सकते हैं। पीयू ग्लोजी वार्निश के नाम से आता है, नैरोलैक का वंडरवुड, और इनका आता है टचवुड के नाम से। सीलर के बाद उसको करवाना है, जिससे आपके फर्नीचर पे गजब की चमक आ जाएगी। इसको लगभग आपको 2 से 3 कोट यूज़ करवाना है, जिससे आपके फर्नीचर पे जितना अधिक सोखेगा वो ज़्यादा अच्छा काम करेगा। इसकी मैन्युफैक्चरिंग जब से होती है उस डेट से 1 साल इसकी वैलिड होती है। कंपनी साल भर इसका एक्सपायरी डेट लिखती है। ये लगभग आपको 2 से 3 साल आराम से रखा रहेगा तो चल जाएगा। मगर खुला है तो उसको बंद करके थिनर डाल करके रख दीजिए, जिससे आपका वो सूखे ना, ख़राब ना हो। और इसके बारे में बता दूं, अगर आप किसी लकड़ी पे करवा रहे हैं तो उस लकड़ी को प्रॉपरली घिसाई करवा दीजिए। 220 नंबर से पहले घिसना है, फिर दूसरा पेपर यूज़ करना है 320 नंबर, उससे भी अच्छे से घिसाई करवानी है। उसके बाद 400 नंबर पेपर से घिसाई करवानी है, जिससे आपकी लकड़ी पूरी फाइन हो जाएगी। और उसके ऊपर आपको लगभग ये 2 से 3 कोट ज़रूर करवाना है, और 1 कोट करवा सकते हैं, 4 कोट भी हो सकता है। उससे क्या होगा, मटेरियल आपका अच्छा सोख लेगा लकड़ी पे, तो वो लकड़ी हार्ड हो जाएगी और वो लाइफ टाइम उसकी जो है चढ़ेगी, मतलब वो चलेगा लकड़ी। और ये 2-3 कोट 4 कोट करने के बाद शाइनिंग बहुत भरपूर आ जाएगी। फिर उसके बाद आप इसको टचवुड से यूज़ करवाइए। और ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है दोनों कंपनियों का, नैरोलैक का, एशियन का भी। इसको ज़रूर अप्लाई करवाएं। और ये छोटा सा वीडियो आप लोग के लिए था, नॉलेज के लिए। मैं कोशिश करता हूँ कुछ नई नई चीज़ें लाने के लिए आप लोगों के लिए। और हमारी वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी हमारी वीडियो को देखें, वॉच करें, और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।